सिंगल लाइन रोड है, इसकी वजह से देख के चलना पड़ रहा है। और बारिश भी इतनी ज़्यादा है कि कुछ भी पता नहीं चल रही है, कहाँ पे गड्ढा आ रहा है, कहाँ पे प्लेन रोड है, रास्ता कहाँ पे टर्न हो रहा है, कुछ भी पता नहीं चल रहा है। और बहुत ख़राब हालत है वो ये रोड की। स्पीड तो कुछ गेन कर ही नहीं पा रहा है, सेकंड थर्ड गियर में चल रहे हैं कब से। ये देखो ये स्पीड है, और रास्ते की हालत देख रहे हो, बहुत खराब हालत है। और बारिश तो भाई रुकने का नाम ही नहीं ले रही है, जबरदस्त बारिश हो रही है।